Next, we will discuss about the properties of the inverse circular functions. Earlier we had discussed about the inverse circular functions. Here the properties. The first properties are 2b. If you are just 2b having the function and its inverse, it means basic apne start kahan se kiya tha, sine theta. In place of the theta, we are just 2b using the sine inverse x. It means it is 2b sine theta is to be written down in terms of the sine inverse x. Iska matlab ye wahi basic formulations hai. We are started with the sin theta and we are having the value of this particular sin theta is to be equal to x, then the theta is to be in terms of the sin inverse x. So in place of theta aapne ye value put up ki hai and we are getting out the sin inverse x is equal to x. Here yahan par ye formulations nahi hai ki this sin is to be cancelled out with sin. Trigonometric functions are never to be cancelled out. वो cancelled out नहीं होते, they are to be solved with the help of these properties. It means as per the first properties, sin inverse x is to be equated by x, but it is to be the within the restrictions whether the x is to be greater than or equal to minus 1 and less than or equal to 1. Minus 1 और 1 के बीच में तो ये आपके पास true होगा, otherwise it is not to be true. Here it is to be also understood in terms of the range and domain. यदि आप sine function के range की बात करें तो sine की जो values होती हैं, यदि आप कुछ भी values put up करते हैं as per the graph of the sine function, यदि आप sine function के graph को plot करते हैं तो the graph of the sine function is to be like this. ये आपके पास sine function का graph होता है. It means it is to be the value 0, it is to be the value pi by 2, sorry it is to be the value pi by 2, it's pi, it's 3 pi by 2, it's 2 pi. It means ये जो values होंगी आपके पास, it is to be the plus 1 and minus 1. चाहे आप input कुछ भी दें, आपके पास output always किस में मिलता है? Plus 1 and minus 1 में मिलता है. That's why the range of the sine function, आपके पास sine theta की range क्या होती है? It is to be in between minus 1 and plus 1. दोनों values included होती हैं. And the domain जो आपके पास होता है वो real number में होता है. सारी आप phi की values को यहाँ पे consider कर सकते हैं. It means the range of this function is to be minus 1 to 1. इसका मतलब ये वाला जो function है इसकी तो range में होना चाहिए आपके पास, और जो inverse function है उसके domain के according होना चाहिए. Next we will also consider this formulation sin inverse sin theta. Here we are just to be put it down the same formulations. It means sin theta is to be equal to x, then theta equal to sin inverse x. Here in place of x, we are just to be using the sin theta. And we are getting out the sin inverse sin theta. Iska matlab apne yahan par pichli wali formulation use kiya, same y formulations. If you are having x equal to sin theta and then theta is equal to the sin inverse x. Ab yahan par is theta ki value ko put up kare, to aapke paas formulations kaisi ban jayegi. सॉरी यहां पर अपन इस x की वैल्यू को पुट अप करें तो क्या बन जाएगा, इट इज टू बी द साइन इनवर्स साइन थीटा, इट इज आल्सो टू बी इक्वेटेड बाय द थीटा. तो ये भी आपके पास किसके इक्वल होगा, थीटा के ही इक्वल होगा. अगेन द सेम जो आपके पास अंदर जो फंक्शन था उसके तो डोमेन की टर्म्स में होना चाहिए, और आउटर जो फंक्शन था बाहर वाला फंक्शन उसकी रेंज में ये फंक्शन आपके पास डिफाइंड होना चाहिए. इट मीन्स ये प्रॉपर्टीज आप सब भी लगा सकते हैं जब आपके पास इस वाले फंक्शन की रेंज में और इस वाले फंक्शन की डोमेन में ये टोटली डिफाइंड हो. सिमिलरली वी कैन ऑल्सो डिफाइन दीज प्रॉपर्टीज फॉर द कॉस. कॉस इनवर्स एक्स इज टू बी इक्वल टू एक्स. कॉस इनवर्स कॉस थीटा इज इक्वल टू थीटा. सिमिलरली फॉर द टेन थीटा, टेन इनवर्स एक्स इक्वल टू एक्स. tan inverse tan theta is equal to theta. अब देखिए इन properties को अपन use कैसे करेंगे. Here we are having the two examples. First we are having an example sin inverse sin pi by 3. It means आपको question इस form में दिया गया है and simply के solve this question. Sin inverse sin pi by 3. अब यहाँ पर ये नहीं कि trigonometry functions cancel out हो जाएंगे, but with the help of this property sin inverse x. Sorry, sin inverse sin theta is to be equal to theta. That's why it is to be equated by the theta. But in next case, we are having the next form, same formulations. Sin inverse sin 2 pi by 3. It is not equal to 2 pi by 3 because this function is to be defined within this limitations. Here the sin inverse ka jo range hai, wo kiske beech mein hai? Minus pi by 2 and plus pi by 2. It means yahan par yadi apan directly equate karenge, to our answer is 2 pi by 3. Or our answer is 2 pi by 3, it is a wrong answer, it is not the correct answer.
देन करेक्ट आंसर आपके पास क्या होना चाहिए, इन बिटवीन टू पाई बाई, इन बिटवीन माइनस पाई बाई टू टू पाई बाई टू। अब इसको अपन ने कंसिडर क्यों नहीं किया, बिकॉज इट इज नॉट ए प्रिंसिपल वैल्यू, या आपके पास प्रिंसिपल वैल्यू नहीं है, या आपके पास कौन सी वैल्यू उसकी, देन इस वैल्यू को फाइंड आउट, प्रिंसिपल वैल्यू को फाइंड आउट करने के लिए अपन इसको विद द हेल्प ऑफ द जनरल वैल्यूज सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट, द नेक्स्ट प्रॉपर्टीज, एंड द नेक्स्ट प्रॉपर्टीज इज टू बी इन टर्म्स ऑफ द, इफ द वेरिएबल्स आर टू बी इन टर्म्स ऑफ द पी अपॉन क्यू, इट मीन्स एक्स की जगह पे यदि आपको एक्स वन अपॉन एक्स की फॉर्म में गिवन हो, देन आप कैसे सॉल्व करेंगे। द प्रॉपर्टीज, साइन इनवर्स वन अपॉन एक्स इज टू बी इक्वेटेड बाई द कॉस इन कोसेक इनवर्स एक्स, सिमिलरली द कॉस इनवर्स एक्स इज टू बी इक्वेटेड बाई द सेक इनवर्स वन अपॉन एक्स, एंड द सेक इनवर्स एक्स इज टू बी इक्वल टू द कॉस इनवर्स वन अपॉन एक्स, टेन इनवर्स एक्स इज टू बी इक्वेटेड बाई द कोट इनवर्स वन अपॉन एक्स, और द टेन इनवर्स वन अपॉन एक्स इक्वल टू कोट इनवर्स एक्स। इसका मतलब जैसे ही वेरिएबल एक्स से वन अपॉन एक्स में चेंज होगा, आपका जो ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन होगा साइन कोसेक में चेंज हो जाएगा, कॉस सेक में चेंज हो जाएगा, टेन कोट में चेंज हो जाएगा, कोट टेन में चेंज हो जाएगा, सेक कॉस में हो जाएगा, और कोसेक किस में चेंज हो जाएगा, साइन में हो जाएगा। बट ये होगा कैसे, फॉर प्रूफ ऑफ इट वी आर जस्ट टू बी कंसिडरिंग, जब भी आपको इस एक्सरसाइज के कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करने हो, यदि आपको क्वेश्चन में कहीं भी कोई प्रॉब्लम है, यू आर स्टार्टेड विद दिस पर्टिकुलर फिनोमिना, जो आपको गिवन वैल्यू इट इज टू बी अज्यूम्ड विद द थीटा, इस पूरी के, यदि आपको फंक्शन में थीटा दिया होता है एक्स अज्यूम कर लो, एक्स गिवन है तो थीटा के टर्म्स में अज्यूम कर लो। इट मीन्स हियर वी आर जस्ट टू बी अज्यूमिंग साइन इनवर्स वन अपॉन एक्स इक्वल टू थीटा, इट मीन्स साइन थीटा इज इक्वल टू वन अपॉन एक्स, नाउ द एक्स इज टू बी, यदि साइन थीटा वन अपॉन एक्स है तो एक्स कितना होगा, उसका रेसिप्रोकल वन अपॉन साइन थीटा, एंड वन अपॉन साइन थीटा इज टू बी कोसेक थीटा, देन इफ एक्स इज इक्वल टू कोसेक थीटा, देन थीटा इक्वल टू कोसेक इनवर्स एक्स। इट मीन्स वन अपॉन एक्स जब अपने वेरिएबल को रखा, तो ये वेरिएबल कोसेक के साथ किस में चेंज हो गया, एक्स में चेंज हो गया। सिमिलरली कॉस के लिए होगा, सेक के लिए होगा, टेन के लिए होगा, और कोट के लिए होगा। इट इज द सेकेंड प्रॉपर्टीज। नेक्स्ट द थर्ड प्रॉपर्टी, इन थर्ड प्रॉपर्टी साइन इनवर्स माइनस एक्स इज इक्वल टू माइनस साइन इनवर्स एक्स। इट मीन्स अब आपको जो वेरिएबल गिवन है वो नेगेटिव में गिवन हो, देन अपन कैसे उसको सॉल्व करेंगे। साइन इनवर्स माइनस एक्स इज टू बी इक्वेटेड माइनस साइन इनवर्स एक्स, एंड द साइन कॉस इनवर्स माइनस एक्स इज इक्वल टू पाई माइनस कॉस इनवर्स एक्स। लेट्स प्रूव इट अगेन। साइन इनवर्स एक्स माइनस एक्स इज टू बी इक्वेटेड बाई द थीटा, जैसा मैंने पहले भी कहा कि अपन इसको किसके इक्वेट कर लेंगे, एक्स गिवन है तो थीटा के इक्वल कर लिया, एंड वी आर गेटिंग आउट द साइन थीटा इक्वल टू माइनस एक्स। इट मीन्स आपको एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो एक्स इक्वल टू माइनस साइन थीटा, देन साइन माइनस साइन थीटा इज इक्वल टू द साइन माइनस थीटा। ये अपन ऑलरेडी ट्रिग्नोमेट्री फंक्शंस में पढ़ चुके हैं। इफ साइन थीटा साइन माइनस थीटा, देन दिस साइन फंक्शन इज टू बी विद एक्स, देन वी आर गेटिंग आउट द माइनस थीटा इज इक्वल टू साइन इनवर्स एक्स। इन प्लेस ऑफ द थीटा वी आर जस्ट टू बी यूजिंग द वैल्यू थीटा इज टू बी इक्वल टू, थीटा की वैल्यू आपके पास कितनी थी, इट्स द साइन इनवर्स माइनस एक्स, हियर वी आर यूजिंग द माइनस साइन इनवर्स माइनस एक्स इक्वल टू साइन इनवर्स एक्स। बाय मेकिंग द ट्रांसपोज आवर मोटिव इज टू कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ द साइन इनवर्स माइनस एक्स, एंड ये नेगेटिव साइन इधर चला जाएगा, एंड द साइन इनवर्स माइनस एक्स इज टू बी इक्वेटेड बाई द माइनस साइन इनवर्स एक्स। तो साइन इनवर्स माइनस एक्स की वैल्यू आपके पास कितनी आ गई, माइनस साइन इनवर्स एक्स की टर्म्स में आ गई। नेक्स्ट फॉर द कॉस इनवर्स माइनस एक्स इज इक्वल टू पाई माइनस कॉस इनवर्स एक्स। ये कैसे होगा, अगेन द कॉस इनवर्स माइनस एक्स इज टू बी इक्वेटेड बाई द थीटा, इसको थीटा के इक्वल किया, एंड वी आर गेटिंग आउट द कॉस थीटा इक्वल टू माइनस एक्स, देन एक्स इक्वल टू माइनस कोस थीटा, एंड वी आर नोइंग दैट माइनस कोस थीटा इज इक्वल टू कॉस पाई माइनस थीटा, साइन माइनस थीटा इज इक्वल टू द माइनस साइन थीटा, बट द माइनस कोस थीटा इज टू बी इक्वल टू द कॉस पाई माइनस थीटा। इट मीन्स द कॉस इन प्लेस ऑफ द एक्स वी आर जस्ट टू बी चेकिंग आउट चेंजिंग दिस कॉस विद द एक्स, कॉस इनवर्स एक्स इज इक्वल टू पाई माइनस थीटा, एंड वैल्यू ऑफ द थीटा इज टू बी कॉस इनवर्स माइनस एक्स। दैट्स वाई वी आर पुट इट डाउन द वैल्यू ऑफ थीटा हियर, कॉस इनवर्स एक्स इक्वल टू पाई माइनस कॉस इनवर्स माइनस एक्स आफ्टर ट्रांसपोज। इस कॉस इनवर्स माइनस एक्स को इधर ले गए, कॉस इनवर्स एक्स को इधर ले आए, एंड वी आर गेटिंग आउट द कॉस इनवर्स माइनस एक्स इक्वल टू पाई माइनस कॉस इनवर्स एक्स। दीज आर द बेसिक थ्री प्रॉपर्टीज ऑफ इट। नाउ वी आर जस्ट टू बी चेकिंग आउट द सिमिलरिटीज। सिमिलरली वी कैन ऑल्सो डिफाइन हियर द साइन इनवर्स माइनस एक्स, कॉस इनवर्स माइनस एक्स, नेक्स्ट द टेन इनवर्स माइनस एक्स, इट इज टू बी इक्वल टू द माइनस टेन इनवर्स एक्स,
यदि आप सॉल्व करना चाहें, वी कैन अडॉप्ट द सेम फॉर्मुलेशंस. दिस वैल्यू इज टू बी इक्वेटेड बाय द थीटा एंड देन वी आर कैलकुलेटिंग द वैल्यू ऑफ द एक्स. देन इट इज टू बी इंटरचेंज इन दीज टर्मिनोलॉजीज. देन द कोट इनवर्स माइनस एक्स इज इक्वल टू माइनस कोट इनवर्स एक्स. कोसेक इनवर्स माइनस एक्स इक्वल टू माइनस कोसेक इनवर्स एक्स. सेक इनवर्स माइनस एक्स इक्वल टू पाई माइनस सेक इनवर्स एक्स. इट मीन्स फॉर रिमेंबरिंग अपन को सिंपली इतना ही ध्यान रखना है, कॉस कॉट और सेक के लिए आपके पास क्या होगा, पाई माइनस के टर्म्स में फंक्शन लिखा जाएगा. एंड फॉर साइन टेन एंड कॉसेक इट इज टू बी इन टर्म्स ऑफ द डायरेक्टली माइनस फॉर्मुलेशन में लिखा जाएगा. दीज आर द बेसिक थ्री प्रॉपर्टीज ऑफ द इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री फंक्शंस एंड दीज आर वेरी हेल्पफुल व्हेन वी आर सॉल्विंग द क्वेश्चंस ऑफ द एक्सरसाइज.